जय श्री राम मित्रों। डिक्टेशन स्टार्ट। यह दांडिक अपील अपीलार्थी देश अभियुक्त ओम प्रकाश ने धारा 374(3) दंड प्रक्रिया संहिता 1973 के अंतर्गत न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी कोटा जिला कोटा के न्यायालय के प्रकरण क्रमांक 1/2001 लालचंद विरुद्ध ओम प्रकाश में घोषित आलोच्य निर्णय एवं दंडाज्ञा दिनांक 5/6/2001 से परिवेदित होकर प्रस्तुत की है, जिसके द्वारा अपीलार्थी देश अभियुक्त ओम प्रकाश को आरोप अंतर्गत धारा 138 परक्राम्य लिखत अधिनियम 1881 में दोषी पाते हुए सिद्ध दोष कर 1 वर्ष के कठोर कारावास से दंडित किया गया है एवं अपीलार्थी को आदेशित किया गया है कि वह 4 लाख रुपए की प्रतिकर राशि निर्णय दिनांक से 1 माह के अंदर अदा करे एवं प्रतिकर राशि अदा करने के व्यतिक्रम की दशा में अपीलार्थी को 6 माह का साधारण कारावास भुगताए जाने का आदेश दिया गया है। पैरा चेंज। प्रत्यर्थी लालचंद का परिवाद पत्र अधिनियम की धारा 138 के अंतर्गत संक्षेप में इस प्रकार है कि परिवादी ने अभियुक्त को घरेलू कार्य के लिए प्रोमेसरी नोट निष्पादित कर 2 लाख रुपए 2% प्रति माह की दर से उधार दिए थे, जो अभियुक्त ने वापस नहीं किए। अभियुक्त ने परिवादी को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एक चेक क्रमांक राशि 2 लाख का दिया, जिसमें दिनांक 10/6/2001 को यूनियन बैंक शाखा कोटा में भुगतान हेतु जमा करने पर विवादित चेक पर्याप्त धनराशि न होने के कारण अनादरित हुआ। बैंक द्वारा विवादित चेक मय मेमो दिनांक 10/7/2001 को वापस कर दिया गया।
उसके द्वारा अपने अभिभाषक के माध्यम से सूचना पत्र प्रेषित किया गया, जो अभियुक्त को दिनांक 17/6/2001 को प्राप्त हो चुका है। विराम। नोटिस प्राप्त होने पर भी अभियुक्त ने उक्त राशि का भुगतान नहीं किया है, न ही नोटिस का कोई जवाब दिया है। विराम। अतः प्रत्यर्थी ओब्लिक परिवादी ने अपीलार्थी ओब्लिक अभियुक्त को अधिनियम की धारा 138 के अंतर्गत दंडित किए जाने की प्रार्थना की है। विराम। विद्वान विचारण न्यायालय द्वारा अभियुक्त को अपराध की विशिष्टियों को पढ़कर सुनाया व समझाया गया। विराम। अभियुक्त का अभिवाक लेखबद्ध किया गया। विराम। विद्वान विचारण न्यायालय द्वारा उभय पक्ष को सुनवाई का अवसर प्रदान किया गया। विराम। तदोपरांत अपीलार्थी को निर्णय की कंडिका 16 के अनुसार दोषी पाते हुए सिद्ध दोष किया गया। विराम। पैरा चेंज। अपीलार्थी ओब्लिक अभियुक्त ने अपील में आधार लिए हैं कि नोटिस समय सीमा में प्राप्त नहीं हुआ है। विराम। अपीलार्थी ने फरियादी को किसी प्रकार का चेक नहीं दिया था, न ही प्रोमेसरी नोट निष्पादित किया था। विराम। परिवादी ने साहूकारी का व्यवसाय करने और साहूकारी का लाइसेंस होने से भी इनकार किया है। विराम। अतः अपीलार्थी ने आलोच्य निर्णय व दंडाज्ञा अपास्त किए जाने एवं दांडिक अपील स्वीकार किए जाने की प्रार्थना की है। विराम। पैरा चेंज। प्रत्यर्थी ने आलोच्य निर्णय व दंडाज्ञा उचित होने से स्थिर रखे जाने एवं दांडिक अपील उचित न होने से निरस्त किए जाने की प्रार्थना की है। विराम। पैरा चेंज। परिवादी ने प्रदर्श P-2 के चेक के संबंध में कथन दिया है कि प्रदर्श P-2 का चेक ओम प्रकाश द्वारा उसे दिया गया
था जिस पर ओम प्रकाश के हस्ताक्षर हैं। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।